आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सबसे पहले मैं मोहतरम अशरफ करीम साहब को इनके तमाम घर वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ। अशरफ करीम साहब और उनकी फ़ैमिली का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने आज मुझे इस बासआदत व बाबरकत महफ़िल में शरीक किया। मैं अपने मोहतरम दोस्त भाई सलमान गुल साहब का भी मशकूर हूँ कि जिनके तवस्सुत से मैं इस महफ़िल पाक में पहुँचा हूँ। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला इस पाक महफ़िल को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए और हम सब का इस महफ़िल में बैठना, सुनना और पढ़ना अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। मैं सबसे पहले चाहूँगा कि अल्लाह के कलाम से शुरू करूँ। मुख्तसर तौर पर मैं कुछ आयात पढ़ूँगा और उसके बाद इंशाअल्लाह हदाया नात आपके सामने पढ़ने की सआदत हासिल करूँगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहु